नमस्कार दोस्तों, एस्टेक में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग हेवेल्स के वाटर हीटर का अनबॉक्सिंग करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पैकिंग को ओपन कर लेते हैं। ओपन हो गया। देखिए, इसमें इसके साथ में मिलती है कि आपको मेन्यू के साथ में कुछ इसका न्यूज़ल मिलता है और इसको निकालते हैं, बाहर निकालते हैं, गत्ते से बाहर निकालते हैं। ओपन होने के बाद देखिए, ये ऊपर की तरफ इसका हेवेल्स का लोगो दिया हुआ है और यहाँ पे देखिए दो तरीके के इसमें वॉल्यूम दिए। एक एलपीजी फ्लेम के लिए दिया हुआ है, एक वाटर टेम्परेचर के लिए दिया हुआ है। आप जितना भी चाहें उसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये दोनों आपको यहाँ पे वॉल्यूम दिए हुए हैं। अगर नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पे देखिए तीन तरीके की आपको पाइपें दिख रही होंगी। एक ये हमारा ऑफ ऑन का स्विच है। यहाँ पे देखिए गैस, हमारी गैस इंटेलर है, ठीक है। और यहाँ पे ये वाटर के लिए, वाटर इनलेट करने के लिए ये दिया हुआ है। और ये साइड में आपको दो सेल इसमें पुट करनी होगी, उसी के लिए यहाँ पे ये बॉक्स दिया हुआ है। इसमें जो है हमारी दो सेल लगेंगी। इसको मैं बंद कर देता हूँ। इसको ओपन करने के लिए हम रोटेट करते हैं, फिर इसको ओपन करते हैं। इसमें दिया हुआ इंस्ट्रक्शन इसी के ऊपर दी हुई है। ये यहाँ पर देखिए वाटर आउटलेट, यहाँ से आपका जो गर्म वाटर है वो निकलेगा। नीचे तीन तरीके के दिए हुए हैं पाइप हैं, एक वाटर इन के लिए, एक वाटर आउट के लिए और एक गैस के लिए। देखिए यहाँ से इंटरफेस इसका इस तरीके से दिख रहा है। मॉडल देखिए इस तरीके का है, देखने में भी बहुत ही सुंदर है। और अगर बात करें इलेक्ट्रॉनिक इसकी, तो ये बेहतर रहता है। और ऊपर की तरफ देखिए, तो यहाँ पे जो बर्नर है ये ऊपर दिया हुआ है। आपकी जो फ्लेम है इस तरीके से ऊपर दिखाई देगी। इसका यूज आप ओपन जगह में ही करें, क्योंकि यहाँ से फ्लेम ऊपर की तरफ ये निकलती है। तो ओपन जगह में आप करेंगे तो जैसे कि बाई चांस कभी भी कोई दिक्कत होती है तो आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। ये देखिए इसकी मेन्यू है। मेन्यू में एक सॉकेट मिलता है पाइप के लिए और मेन्यू गाइड है। आप इसमें पढ़ सकते हैं, इंस्ट्रक्शन ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और